कभी कभी हमारे शॉप पर नासा से सर्टिफाइड साइंटिस्ट कस्टमर की फोन बनवाने के लिए पहुंच जाते हैं और हम जब उन्हें कोई चार्ज बताते हैं फोन बनाने के लिए तो उनको बहुत ज्यादा लगता है और वो बोलते हैं भैया हम अपना फोन खुद ही बना लेंगे, अपना टूल्स थोड़ा यूज करने की परमिशन दे दो। फिर क्या है, हम भी बोल देते हैं लो भैया जो यूज करना है कर लो, और उसके बाद तो फोन का मैया धैया होना बिल्कुल तय है। ऐसा ही एक इंसिडेंट हुआ हमारे साथ। एक्चुअली क्या हुआ कि हमारे पास एक कस्टमर लेके आए आईफोन 6s और उनका टच ग्लास चेंज करना था। हमने बोला भैया 900 से 1000 रुपए लूंगा, कर दूंगा चेंज। उन्होंने कहा भैया 1000 रुपए बहुत ज्यादा है, इतने में तो नहीं करा पाऊंगा, मैं भी करना जानता हूँ, मेरे को परमिशन दे दो, अपना टूल्स यूज करने का मैं खुद कर लूंगा। मैं बोला कि ठीक है, एक काम करो, खुद कर लोगे तो लो कर लो, हम तुमसे 1 रुपए भी चार्ज